कि आपको एक बहुत ही अच्छी चीज़ दिखाता हूँ। ये आपको दिखाई दे रहा है, ये गार्ड बाबू का केबिन है, गार्ड सर का, और यहाँ पे सारी सिस्टम होता है उनका। और ये बॉक्स किस लिए दिया है आपको पता है? यहाँ पे एक बल्ब है और ये बॉक्स है, इसके अंदर ये एक सलाई रिंच वाला है जो इसमें डाल के चेंज कर सकते हैं। लेकिन ये दिया किस लिए, ये काम क्या आता है, ये इसका मतलब क्या है? गार्ड सर यहाँ पर रहते हैं, ये तो हरी झंडी सारी चीज़ दिखाते हैं, तो इसका पर्पज़ क्या है? ये रहने का बॉक्स का मतलब क्या है, ये किस लिए यहाँ पर है? आपको तो पता ही होगा। बहुत लोग हमारे फॉलोअर्स हैं, सारे जितने भी हैं सब रेलवे की तैयारी में ही है, तो जरूर वो लोग बताना। अगर नहीं बता पाना तो लास्ट में कमेंट कर देना, मैं आपको बता दूंगा इसके बारे में।